आग से अपनी और अपने जान माल की सुरक्षा हर कोई करना चाहता है। इसलिए स्कूल, फैक्ट्री, शॉपिंग मॉल, बैंक और हॉस्पिटल में फायर स्प्रिंकल सिस्टम लगवाता है ताकि एक्सीडेंट होने पर आग से बचा जा सके। स्प्रिंकल सिस्टम लगवाना जरूरी भी है क्योंकि इसके बिना फायर एनओसी भी नहीं मिलती, क्योंकि देखा गया है कि समय आने पर यह स्प्रिंकल सिस्टम काम ही नहीं करता, क्योंकि इसको एक्टिवेट करने के लिए 80 डिग्री का टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है और जब तक ये एक्टिवेट होता है आग सब कुछ खत्म कर देती है। इसलिए हमने बनाया है दुनिया का पहला और सबसे कारगर GFO स्मार्ट स्मोक डिटेक्टर, जो धुएं को डिटेक्ट करके तुरंत स्प्रिंकल सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है और आग को फैलने से पहले ही बुझा देता है और तुरंत ही आपके स्क्रीन पर एक्सीडेंट की लोकेशन शेयर कर देता है और अलार्म भी बजा के आपको सूचना दे देता है। करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद भी अगर स्प्रिंकल सिस्टम जरूरत आने पर लोगों की सुरक्षा ही ना कर पाए तो उसका क्या फायदा। इसलिए हम आपसे आग्रह करते हैं कि आप भी अपनी और लोगों की सुरक्षा को महत्व दें और जल्द से जल्द GFO स्मार्ट स्मोक डिटेक्टर को अपने यहाँ इंस्टॉल कराएं और अपने स्प्रिंकल सिस्टम को बेकार होने से बचाएं। GFO स्मार्ट स्मोक डिटेक्टर, स्मार्ट बने, सुरक्षित रहे।